बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो अल्लाह की फजल करम और शुक्र के साथ आज की वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों आज है संडे और अभी 8:30 बजे होने वाले हैं और मेरा है टेस्ट। आज का दिन मुझे नींद के लिए मिलता है लेकिन आज टेस्ट के ज़रिए मुझसे छीन लिया। जॉब के लिए टेस्ट देने जाना है। जिस तरह मैंने पिछली व्लॉग में बताया था कि मैं टेस्ट है संडे के दिन जा रहा हूँ। कहाँ पे टेस्ट? हैदराबाद फेज 7 IM साइंसेस यूनिवर्सिटी। तो हैदराबाद में है जो हज कैम्प है जहाँ से लोग हज के लिए जाते हैं, उसी के सामने ये बड़ी सी यूनिवर्सिटी है। तो चले दोस्तों चलते हैं वहाँ पे। तो प्यारे दोस्तों अभी जो है हम यूनिवर्सिटी रोड पर है और हैदराबाद जा रहे हैं। तकरीबन यूनिवर्सिटी रोड पहुँच चुकी है और ये अभी तंबाना मोड़ जिसे कहते हैं कुछ तो वहाँ से आगे आ गए हैं। तो दोस्तों अभी हैदराबाद में पहुँच गए हैं और ये हैदराबाद जो दो पुल आपस में मिलते हैं वहीं पर है। तो दोस्तों हैदराबाद की मुझे एक बात जो है वो बहुत प्यारी लगती है कि यहाँ पर जितने भी घर हैं छोटे हो या बड़े हो वो बहुत प्यारे होते हैं। सफाई बिल्कुल आला तरीके से और सब कुछ एक मुनज़्ज़म तरीके से हो जाता है। तो प्यारे दोस्तों अभी हम हैदराबाद फेज 7 में है और यहाँ पर ग्रीनरी है और सामने आप लोगों को पहाड़ नज़र आ रहे होंगे और हमारा जो है सामने जाकर लेफ़्ट की तरफ हमने मोड़ना है क्योंकि IM साइंसेस यूनिवर्सिटी जो है वो उसी रास्ते पर है। और अगर आप लोग देखें सामने पहाड़ जो है वो साफ नज़र आ रहे हैं। हैदराबाद 7 से आगे ये बहुत दूर है लेकिन बहुत ज़्यादा बड़े होने की वजह से ये नज़दीक नज़र आ रहे हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर पहुँच गए हैं और भी मोबाइल जो है यहाँ पर जमा करवाना है और उसके बाद अंदर जाएंगे क्योंकि अंदर मोबाइल अलाउड नहीं है। जब बाहर वापस आ जाते हैं तो इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। बाइक को लॉक कर देते हैं। ये हेलमेट भी यहाँ पर रख दिया। तो चलिए चलते हैं, ब्रेक के बाद मिलते हैं। तो दोस्तों फाइनली टेस्ट हो गया और अभी जो है बैक कर लिया यानी वापस जा रही हैं। सर्दी बहुत है। टाइपिंग अल्हम्दुलिल्लाह से पास हो गया है और टाइपिंग स्पीड जो थी वो 48, घर में 50-60 थी लेकिन यहाँ पर अक्सर कम होती है, ये पता नहीं क्यों। तो चलिए चलते हैं घर। यहाँ पर तो दोस्तों फाइनली यूनिवर्सिटी रोड के लिए निकल गई है। ये जमरोद रोड है और कारखानों के करीब है, वो भी गूगल मैप के जरिए ये रहा हैदराबाद हो गया और एयरपोर्ट सदर सुबह से इसी रास्ते में सब कुछ आगे। तो मेरे दोस्तों फाइनली टेस्ट देने के बाद अभी आए हैं अपने गांव और गांव में यहाँ पर 4 पहुँच चुके हैं और अभी ड्राइव कर रहा हूँ, बेबी भी साथ में है। तो इंशाल्लाह यहाँ पर मोहम्मद को अपनी नानी के घर में ड्रॉप करके फिर वापस जाएंगे पेशावर। तो दोस्तों फाइनली 4 से वापस आ गए हैं और मोटरवे पर ही मोटरवे इंटरचेंज से जो है वो आगे निकल चुके हैं और अभी जो है घर जा रहे हैं। मदरसा भी गया क्योंकि वहाँ पर लेट हो गई, मामू के घर में थे और फिर उसके बाद खाला के घर में चले गए। तो अभी जो है वापस घर जा रहे हैं। तो अभी इंशाल्लाह जल्दी पहुँच गए हैं और सीएनजी भी जो है ख़त्म होने वाली है। अभी सीएनजी भी इंशाल्लाह डलवाएंगे और देखते हैं बाकी इंशाअल्लाह है। और सीएनजी पर 4 में बड़ा रश था और यहाँ पेशावर में भी बहुत ज़्यादा रश है। तो पता नहीं क्या वजह है, क्यों है, अभी देखते हैं इंशाअल्लाह क्या होता है। तो दोस्तों फाइनली अपना लैपटॉप जो है वो ठीक करवा दिया है और यहाँ पर शॉप में तो एक माउस जो है यहाँ से ले लिया। बाकी सारी दुकानें संडे है तो बंद है और इसी बिलाल साहब के साथ आए हैं। तो इंशाल्लाह अब यहाँ पर बैठकर बिलाल साहब को ट्रीट देना है, यानी कुछ ना कुछ बिरयानी खिलानी है। तो उसके बाद इंशाल्लाह वापस घर जाएंगे और FL स्टूडियो की एडिटिंग स्टार्ट। DCA टेक इनसाइडर इसके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें प्लीज़। दोस्तों 1 प्लेट बिरयानी और 1 प्लेट दही बल्ले और ये चटनी।
मुझे अली बहुत ज़्यादा पसंद है। थोड़ा लगा। तो दोस्तों अभी सर्दी में ठंडा ठंडा जूस पी रही है, और ये मेरी गिलास है और ये बिलाल साहब की गिलास है, BCA टेक इनसाइडर वाला, जो बिलाल साहब है ना उनकी गिलास है और ये मेरा। अब देखते हैं ना कुछ पीते हैं। मज़ेदार है बड़ा सा। आना शेख। तो प्यारे दोस्तों, लैपटॉप भी ठीक करवा दिया, सब कुछ हो गया है, लेकिन एक मसला पेश आया। ऑडासिटी इस लैपटॉप में काम नहीं कर रहा। FL स्टूडियो चल रहा है लेकिन ऑडासिटी काम नहीं कर रहा, तो इसलिए नॉइस रिडक्शन नहीं हो सकता, बेस बूस्ट नहीं हो सकता। ये पड़ा है, मैंने इसके लिए ये विंडो 10 भी बाई से ले लिया है। ये मेरे पास माइक भी पड़ा है, ये रहा, लेकिन काम नहीं कर रहा था। तो बस अब फिर टेंशन। अब देखते हैं कोई और लैपटॉप देखते हैं, क्योंकि ये Core 2 है और 2 GB रैम वाला है। ये घर में पड़ा है तो मैंने इसको सेट करवाया। मैंने कहा कि ऑडासिटी जो है वो छोटा सा ऐप है तो ये काम कर जाएगा, लेकिन वो नहीं कर रहा। बड़ा ऐप जो है वो काम कर रहा है लेकिन ऑडासिटी काम नहीं कर रहा। इसलिए टेंशन फिर बन गई कि फिर क्या करे, इतना खर्चा किया इस पर। चलो कोई नहीं, इंशाल्लाह अल्लाह कोई ना कोई रास्ता दिखा देगा। कंप्यूटर वो रहा है, पड़ा है, लेकिन आप लोगों को पता है कि पाकिस्तान में रहती है और यहाँ पर बिजली का बहुत बड़ा मसला पेश आता है। तो इसलिए जब भी कंप्यूटर लगा लेते हैं तो जब बिजली चली जाती है तो सारा प्रोजेक्ट फाइल जो है वो ज़ाया हो जाए, क्योंकि FL स्टूडियो ट्रायल वर्जन हम यूज़ कर रहे हैं, उसमें सेव करने की वो नहीं है। और यहाँ पर UPS हमने लगाया है, तो UPS भी 1 घंटे तक आराम से चलना चाहिए, क्योंकि बहुत नींद आ रही है, लेट भी हो गई। तो ये पड़ा है, अब देखते हैं इसे क्या करें। तो दोस्तों आज की व्लॉग यहीं पर इख्तिताम करते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा थक चुका हूँ, सोने जा रहा हूँ। और इंशाल्लाह जो मुलाकात होगी इसके बारे में कल सोचते हैं। तो देखते हैं इंशाल्लाह क्या होता है और क्या करते हैं हम। कल से स्कूल की पेपर्स भी स्टार्ट हो रहे हैं, सर दर्द तो वो भी है, मदरसे भी जाना है, तो इंशाल्लाह। तो दोस्तों आज की व्लॉग यहीं पर ख़त्म करते हैं और बाकी जो है वो इंशाल्लाह कल की व्लॉग में बात करेंगे। तो दोस्तों अगर किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। और मुझे अपने ख़ास दुआ में याद रखना। आपसे इजाज़त चाहूँगा आखिर में। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।